अगर पिटबुल और बाघ की लड़ाई होती है तो कौन जीतेगा? उससे पहले पिटबुल सपोर्टर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए। पिटबुल अपनी ताकत, आक्रामकता और काटने की शक्ति के लिए जाना जाता है, लेकिन बाघ एक बहुत बड़ा, अधिक शक्तिशाली और घातक शिकारी होता है। बाघ का वजन 200 से 300 किलोग्राम तक हो सकता है, जबकि पिटबुल का वजन केवल 50 से 100 किलोग्राम होता है। इसके अलावा बाघ के पास तेज पंजे, जबरदस्त काटने की ताकत, लगभग 1500 PSI और बड़े आकार का फायदा होता है। पिटबुल की तुलना में बाघ की फुर्ती और आक्रामकता कहीं अधिक होती है, जिससे पिटबुल की कोई संभावना नहीं होती।